एक तोता बहुत बुद्धिमान था। वह हर सुबह पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर बैठकर बच्चों को कहानियां सुनाता था। उसके पास कई तरह की कहानियां थीं, साहस, दोस्ती और सीख देने वाली कहानियां। धीरे धीरे जंगल के छोटे छोटे जानवर रोज उसकी कहानियां सुनने आने लगे। एक दिन एक कौवा वहां आता है और जोर जोर से चिल्लाकर सबको परेशान करने लगता है। वह कहता है कि कहानियां समय की बर्बादी हैं और कोई भी इन्हें नहीं सुनेगा। वह जानवरों को डराने लगता है और तोते की किताबों को छीनकर फेंक देता है। तोता शांति से उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन कौवा गुस्से में उसे चोंच मारकर उड़ जाता है। तोता गिरता है, लेकिन हार नहीं मानता। वह तुरंत जंगल पंचायत कार्यालय को सूचना देता है। कुछ देर में जंगल की पंचायत टीम वहां आती है और तोते से पूरी बात जानती है। वे कौवे को पकड़कर उसे समझाते हैं और बाद में उसे जंगल न्यायालय में ले जाते हैं,